जी माशाल्लाह हैवी थंडरस्टॉर्म से निकल आया हूँ और अब जिस इलाके में हूँ यहाँ पे बिल्कुल बारिश नहीं है। लाइट हो रही है लेकिन हैवी जो है वो नहीं है। लाइट रेन जो है वो हो रही है। हैवी जो थंडरस्टॉर्म था वो माशाल्लाह पीछे छोड़ा हूँ। उम्मीद करता हूँ आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। आप मुझे प्लीज़ बताएं दुनिया के किस कोने से आप ये मेरी वीडियो देख रहे हैं और यहाँ का वेदर आपको दिखाया है। इससे पहली वीडियो जो थी उसमें मैंने बताया था कि फॉग में मैंने ड्राइविंग की थी, धुंध जो होती है उसमें, और आज मैंने हैवी थंडरस्टॉर्म में ड्राइविंग की है। तो आप बताइएगा कि आपको ये दोनों वेदर कैसे रहे, दुनिया के किस कोने से आप मेरी ये वीडियो देख रहे हैं। अगर आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और अच्छी सी वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।